بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين میرے واجب الاحترام برادران اسلام میری بہن اور بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسے کہ پچھلے پیر سے ہم نے الحمدللہ میں نے اپنے والد محترم اپنے پیر و مرشد اپنے استاد حضرت علامہ مولانا سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام پر اور ان کے کلام کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ اس کی تشریح بیان کرنے کا ایک سلسلہ شروع کیا تھا لیکن پچھلے پیر کو اس میں بیسیکلی حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات زندگی پر بات ہوتی رہی لازمی طور پر ہمارے پیر مرشد کی زندگی ایک بہت بڑی کتاب ہے جس کو ہم ایک گھنٹے آدھا گھنٹے دو گھنٹے میں اس کو پورا طریقے سے اس کو کور نہیں کر سکتے لہذا آپ کے بہت سارے شاگردوں نے مریدوں نے عقیدت مندوں نے مجھ سے یہ کہا ہے کہ ان کی زندگی کے اور بھی بہت سارے پہلو ہیں جن پر ابھی بات نہیں ہوئی ہے تو وہ کہتے تھے کہ اس سے پہلے کہ میں ان کے کلام کو قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کی نعت شریف اور منقبہ شریف کو قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کی تشریح آپ کے سامنے پیش کروں تو ان کی زندگی کے کچھ اور واقعات اور حالات ہیں جن کو ہمارے ساتھیوں نے کہا ہے کہ آپ ان پر بھی روشنی ڈالیں لہذا آج انشاءاللہ آج اس پروگرام میں بھی بجائے اس کے کہ ان کی شاعری پر بات کی جائے انہی کے کچھ حالات کیونکہ یہ بہت ضروری ہے ایک شاعر ہو ایک ادیب ہو ایک آرٹسٹ ہو ایک مصور ہو اور اسی قسم کے دوسرے فنون لطیفہ کے لوگ ہوں دے آر ویری کریٹو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو وہ صلاحیت پیدا دیتے ہیں کہ وہ اب اپنی اس صلاحیت کو اللہ کی مہربانی کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایسی چیز کو بنائیں تخلیق کریں جو ان کے ذہن کی عکاسی کرتی ہو جو ان کے شوق کو ظاہر کرتا ہو تو ایک مصور جب تصویر بناتا ہے تو لازمی طور پر اس میں اس کا ذوق اور اس کا شوق ہوتا ہے ایک شاعر جب شاعری کرتا ہے تو اس کی شاعری میں اس کی ذات کا ریفلیکشن ضرور ہوتا ہے چاہے وہ نمایاں نہ ہو لیکن شاعری کے انداز سے پتہ چل جاتا ہے اسی لیے حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کا جائزہ لینے سے پہلے یہ ضروری ہے کہ ہم ان کی شخصیت کو اچھی طرح سمجھیں کہ اللہ نے ان کو کیسا بنایا تھا اور ان کا مزاج کیسا تھا ان کے معاملات کیسے تھے ان کی شاعری میں جو رنگ نظر آتا ہے محبت رسول کا عشق رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا بزرگان دین کی عقیدت کا اسلام کی محبت کا دین کی محبت کا یہ جو اور مثبت پہلو جو اس میں نظر آتا ہے لازمی طور پر اس میں ان کی شخصیت کا ایک بہت بڑا دخل ہوتا ہے کیونکہ انسان اپنے تخیل سے بناتا ہے صرف انبیاء کرام ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ براہ راست اپنی وحی عطا فرماتا ہے باقی حضرات کو اللہ تبارک و تعالیٰ الہام کے ذریعے کشف کے ذریعے الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرماتا ہے اپنے نیک بندوں کی حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و واقعات کو سمجھنے سے پہلے آپ یہ دیکھ لیجئے جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی اور ہم ان کی اولاد ہیں تو آپ سید ہیں اور آپ کا جو شجرہ ہے وہ مختلف واسطوں سے ہوتا ہوا سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ جاتا ہے اور امام جعفر صادق کے ذریعے پھر آپ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم اور پھر سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک یہ بات پہنچ جاتی
हजरत अलामा सैयद मुमताजुद्दीन सोलंकी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत जाफर सादिक रदी अल्लाह तआला, आपने मुझे खुद बताया कि एक दफा उनको एक ख्वाब में बिशारत हुई जो उन्होंने अपने पीर मुर्शिद हजरत सैयद अबुल फैज करंदवी साहब सोलंकी रहमतुल्लाह अलैह को उनको अपने एक ख्वाब सुनाई। तो आपने फरमाया कि इस ख्वाब से बिल्कुल साफ जाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ये कन्फर्म किया है कि आप सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा उनकी औलाद से हैं, आप फातिमी सैयद हैं। हज़रत अल्लामा सैयद महमूद राजदीन सोलंकी रहमतुल्लाह अलैह के आबा अजदाद, हमारे आबा अजदाद, अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरी हिस्ट्री हमारे पास मौजूद है, हमारे चचा जो वालिद साहब के छोटे भाई हजरत सैयद अब्दुल खालिक शाह साहब सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने पूरी एक किताब अपने वालिद के ऊपर तहरीर की है अल जलाल के नाम से, और फिर उसके अंदर उन्होंने पूरा उनके हालात और उनका शजर शरीफ को बयान किया है। हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रहमतुल्लाह सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के छठे पुश्त में, यानी उनके दादा, फिर उनके वालिद, फिर उनके वालिद, फिर उनके वालिद, उनके वालिद, ये थे हजरत सैयद बहाउद्दीन ज़रियानी रहमतुल्लाह अलैह। ये सफी दौर के अंदर या उसके लगभग ईरान में एक सूबा है इस्फहान, इस्फहान में एक शहर है जर्रीन, ये जर्रीन के रहने वाले थे, ये सब ईरान में सेटल थे, और ईरान में ये आपको मालूम है कि ये सादात की एक, मैं उसको बदकिस्मती तो नहीं कहूंगा, अल्लाह की तरफ से एक आजमाई समझिए कि सादात नबी अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी पर्दा फरमाने के बाद और हजरत अली करमल्लाह वजहुल करीम की शहादत के बाद सादात जो है वो हमेशा प्रोसिक्यूट हुए। अनफॉर्चुनेटली दिस इज द ट्रूथ अबाउट आवर हिस्ट्री। सादात को जितना प्रोसिक्यूट किया गया है मुसलमानों के अंदर, मुसलमानों के हाथों से किसी और की प्रोसिक्यूशन इतनी नहीं हुई, लिहाजा सादात जो है वो माइग्रेशन के ऊपर रहे हमेशा, मदीना शरीफ से फिर सीरिया आए, शाम आए, शाम से इराक आए, इराक के अंदर भी जब प्रोसिक्यूशन होती रही तो फिर सादात जो है बहुत सारे सादात वो ईरान की तरफ यानी साउथ की तरफ उन्होंने माइग्रेशन किया। ईरान में बहुत सारे सादात, इराक के साथ ही बॉर्डर लगता है ईरान में, अजरबैजान में, तुर्की में, इस पूरे इलाके के अंदर सादात जो है बहुत कसीर तादाद में सेटल हुए। लेकिन जब सफवी दौरे हुकूमत आया तो सादात की प्रोसिक्यूशन इस लिहाज से भी हो गई कि वहां पर एक शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट बहुत बड़ा पैदा हुआ, और ये सफी जो थे ये शेख सफीउद्दीन के औलाद में से हैं, उनके मानने वालों में से हैं, जो अर्दबील एक अजरबैजान में जगह है जहां से ये सारा सिलसिला शुरू हुआ, और सफी, सफवी और सफियत उन्हीं को कहा जाता है। सफी ये सब सुन्नी मुस्लिम थे, बाद में इन लोगों ने शिया मकतब फिक्र को अपनाया और ये फिर आपको मालूम है कि ईरान में इनकी हुकूमत बनी जो 1501 से लेकर 1739 तक, और बल्कि उसके बाद तक भी इनका असर रहा। तो इस दौरान, इन दो सदियों के दौरान बहुत सारे लाजमी तौर पर सुन्नी मुसलमानों को कन्वर्ट किया गया शिया इस्लाम की तरफ, और ईरान में, अजरबैजान में, बहरीन में, ये पूरा गल्फ रीजन जितना भी है ये सफी दौर के अंदर मेजॉरिटी शिया का इसलिए हुआ कि लाजमी तौर पर वो सफी हुक्मरान जो थे, तो उनमें जो जो अल्हम्दुलिल्लाह तब्दील नहीं हुए उन्होंने फिर माइग्रेशन शुरू की। तो अब आप देखिएगा जो हिंदुस्तान के अंदर आपको सादात की इतनी बड़ी तादाद नजर आती है, इसमें मोस्टली सुन्नी सूफिया इकराम है, मोस्टली इसमें सुन्नी सूफिया इकराम है, और वो सूफिया इकराम प्रोसिक्यूशन की वजह से सफी दौर के अंदर वो माइग्रेट किया, उन्होंने भागे वो वहां से अपनी जान बचाने के लिए और हिंदुस्तान में आकर आबाद हुए। तो हिंदुस्तान में भी आप देखिए 5-6 जगह ऐसी हैं जो उसमें सादात की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। अक्सर सादात जो हैं वो उन्होंने कश्मीर में आके आबाद हुए, उस जमाने में कश्मीर एक ही था, मकबूजा कश्मीर, आजाद कश्मीर, ये सारा इलाका एक ही था। सिंध के अंदर बहुत सादात आबाद हुए उसमें आके, फिर अगर आप हिंदुस्तान में नॉर्थ में चले जाएं तो वहां बिहार के अंदर बहुत बड़ी तादाद सादात की आबाद हुई, हैदराबाद दक्कन के अंदर
बहुत बड़ी तादाद जो है वो, क्योंकि उस जमाने में हैदराबाद में काफी प्रॉस्पर इलाका था ये, तो यहाँ पर आके बहुत सारे सादात जो हैं वो हैदराबाद दक्कन में आबाद हुए, बिहार शरीफ में आबाद हुए, इधर कश्मीर में, और कश्मीर में तो बहुत बड़ी तादाद सादात की आबाद हुई है, और उसके बाद सिंध के अंदर बहुत बड़ी तादाद आबाद हुई है। इसके अलावा कुछ और इलाके हिंदुस्तान के हैं जहाँ पर आपको सादात एक बड़े कसी, गुजरात में, गुजरात के अंदर जाके, यानी हिंदुस्तान का जो गुजरात है उसमें आपको सादात की, बड़े बुजुर्गों की आपको मज़ारात आपको मिलेंगे। पानीपत के अंदर हज़रत सैयद शाह विलायत रहमतुल्लाह अलैह, ये सादात में से हैं, सुहरावर्दी सिलसिले से हैं। तो ये सब लोग जो हैं इसमें बहुत सारे बहुत पहले भी आए, सफ़ी दौर से पहले के भी हैं बुजुर्गान दीन। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह सफ़ी दौर में नहीं, बहुत पहले आप हिंदुस्तान तशरीफ ले आए थे, दातागंज बख्श उससे पहले तशरीफ लाए, 900 साल तकरीबन 1000 साल होने वाला है। तो ये सारे बुजुर्गान दीन आए, लेकिन सफ़ी दौर के अंदर बहुत बड़ी माइग्रेशन हुई है सादात की, आम सादात की, जो फिर हिंदुस्तान में आकर सेटल हुए, फिर उधर समस्ती एशिया की तरफ बहुत सारे लोग चले गए। तो इसी तरह से हजरत बहाउद्दीन ज़रियानी रहमतुल्लाह अलैह उसी दौर के अंदर यहाँ कश्मीर में आए, सूबे इस्फहान से, ज़रीन से, और कश्मीर में आके ये सेटल हुए, और ये कश्मीर में बारामूला जो शहर है वहां पर आपको, आप वहां सेटल हुए, और वहीं पर हजरत सैयद मुफ्ती आजम कश्मीर, हजरत सैयद मोहम्मद पी जलालुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह वो पैदा हुए, जो हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद राजुद्दीन सुरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम। तो इस तरह से ये अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरा एक सिलसिला है जो अल्लाह के फजल व करम से जारी है, और अल्लाह तबारक व तआला इसको कायम रखे। हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद राजुद्दीन सुरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, जैसे कि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी अर्ज किया था कि आप जयपुर में पैदा हुए, और आपकी जो वालदा मोहतरमा थी वो जयपुर की रहने वाली थी, और आपका तमाम ननिहाल जितना है वो जयपुर राजस्थान का है। तो आपकी जो पहली शादी हुई थी अल्लामा सैयद मोहम्मद राजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह की, वो जयपुर के पास ही राजस्थान में एक दूसरा इलाका है झांसी जिसे कहा जाता है, झांसी में उन्हीं के रिश्तेदारों में एक खातून थी, उनके साथ उनकी शादी हुई। ये जानते हुए भी अल्लामा राजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह अपने माँ बाप के इतने फरमाबरदार कि वालदा का कहना था कि इस बच्ची से उन्होंने शादी करनी है, और उस बच्ची को एक बड़ी सख्त बीमारी भी थी, लेकिन खानदान का हुक्म था, वालदा का हुक्म था, आपने उस बीमार बच्ची से भी शादी कर ली, उस औरत से शादी की, और लेकिन क्योंकि वो बहुत बीमार थी, उसको एक बड़ी खतरनाक बीमारी थी, तो वो कुछ अरसे के बाद उनका इंतकाल हो गया। उनसे अल्लामा रियाजुद्दीन सुहरावर्दी की कोई औलाद नहीं, वो बहुत छोट मुख्तसर शादी रही, और उसके बाद उनका जब इंतकाल हो गया तो बहुत कुछ अरसे के बाद अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने जयपुर के अंदर ही और झांसी ही के इलाके में अपने ही अजीजों में शादी की, दूसरी शादी की आपने, जिससे हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने दो बच्चे अता किए, सैयद अताउर रहमान सुहरावर्दी, यह आपके उन जौज मोहतरमा से अल्लाह ने अता किया, और उनके साथ उनकी बहन सादिया बीबी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ये दो बहन भाई अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद है, और ये आपकी दूसरी शादी, जो पहली शादी मैंने आपको बताया कि वो तो बहुत मुख्तसर अरसे रही क्योंकि उनकी उनकी वाइफ का इंतकाल हो गया, दूसरी शादी से ये दो बच्चे हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह। सैयद अताउर रहमान सुहरावर्दी अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए, उनका भी इंतकाल हो गया है, और सादिया बहन उनका भी इंतकाल हो गया है। फिर जब हजरत अल्लामा रियाजुद्दीन सुहरावर्दी हिंदुस्तान से माइग्रेशन करके पाकिस्तान आए, तो लाहौर में आपके पीर मुर्शिद हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद अबुल फैज कलंदर शाह साहब सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने आपका निकाह अपनी एक ही मुरीद थी, उनकी उनकी मुरीद थी हमीदा बेगम, जो हमारी वालदा हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनके साथ पीर साहब के हुक्म से आपका निकाह हुआ, और उस निकाह से अल्हम्दुलिल्लाह हम चार बहन भाई हैं, सैयद बदीउद्दीन सुहरावर्दी, सैयद फसीहुद्दीन सुहरावर्दी, सैयद एजाजुद्दीन सुहरावर्दी, और हमारी एक बहन है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हमारी वालदा जिनके साथ लाहौर में शादी हुई, वो उनकी उनकी भी पहले शादी हो चुकी थी और वो बेवा थी, और उनके अल्हम्दुलिल्लाह पहले शौहर से तीन बच्चे थे, मियाँ मोहम्मद सलीम साहब, मियाँ अजीम मियाँ साहब, और हम उनकी एक बेटी थी हमारी बहन ऑफकोर्स, सुतेली बहन ऑफकोर्स, वो थी उनके उनके तीन बच्चे थे। तो इस तरह से फसीउद्दीन साहब मुझे अक्सर बताते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह
सैफुद्दीन सुवर्दी को अल्लाह ने बड़ी इज्जत अता फरमाई है, पूरी दुनिया में जाते हैं घूमते हैं। तो बाज लोग ये पूछते हैं कि अजीम मियाँ तो मियाँ हैं और आप सैयद हैं, तो अजीम मियाँ जो हैं वो हमारी वालदा के पहले शौहर के साहबजादे हैं, अल्लामा जहाज़ुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद नहीं है। अजीम मियाँ जो है हमारे भाई हैं, ऑफकोर्स हमारे स्टेप ब्रदर हैं, लेकिन वो हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद राजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद नहीं है। और सलीम मियाँ का भी इंतकाल हो गया है, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए। और उनकी जो बहन है, जो हमारी सुतेली बहन है, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हयात है, अल्लाह तबारक व तआला। अजीम मियाँ साहब आजकल बीमार है, अल्लाह ताला उनको सेहत अता फरमाए और उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। ये मैंने इसलिए बताया कि हमारे कुछ साथियों ने कहा था कि आप उनके ये पूरा बताइए, उनका बैकग्राउंड, फैमिली बैकग्राउंड, शजरा और उनकी औलाद और ये सारी चीजें, तो इसलिए मैंने उसका जिक्र कर दिया आपके साथ। हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के जो अमृतसर की जिंदगी उनकी थी, उसके मैंने कुछ हालात मैंने पिछले प्रोग्राम में बयान किए थे। एक चीज मुझे जो याद आई बाद में वो यह आई कि जिस वक्त हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव थे, यानी तकसीम से, हिंदुस्तान की तकसीम से पहले, और मुस्लिम लीग पूरे मुत्तहिदा पंजाब के जॉइंट सेक्रेटरी थे। जब इन्होंने वहाँ इलेक्शन जब हुए, और पिछली दफ़ा मैं उसका जिक्र कर चुका हूँ, उसकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, तो फिर आपने जब मुस्लिम लीग छोड़ के मजलिस आरार को ज्वाइन किया था, लेकिन मजलिस आरार में भी जैसे मैंने पिछली दफ़ा भी कहा कि हालांकि आरार पार्टी में अक्सर लोग जो थे, बल्कि मेजोरिटी लोग जो थे, वो पाकिस्तान बनने के खिलाफ थे, लेकिन आप मुस्लिम लीग से तंग आकर आपने आरार पार्टी ज्वाइन की, लेकिन आरार मजलिस आरार के अंदर भी आप वो उनके प्रोमिनेंट लीडर्स में वो वाहिद लीडर थे जो उनके स्टेज से पाकिस्तान बनने की अल्हम्दुलिल्लाह हिमायत करते थे और उसकी नुमाइंदगी करते थे। तो यही वजह है कि उनको अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर के सदके में ये एजाज हासिल है कि पाकिस्तान बनने के अंदर जो उनकी कुर्बानी है, लाजमी तौर पर बेशुमार लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, उनकी कुर्बानियों को भी हम नजरअंदाज नहीं कर सकते, और वो मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में बताई है तफसील के साथ। तो जब इन्होंने मुस्लिम लीग, मुत्तहिदा मुस्लिम लीग को छोड़कर मजलिस आरार में आए, तो वहां पर कुछ पॉलिटिशियन थे, कुछ नवाब वडेरे इन किस्म के लोग, तो उन्होंने अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी के इस फैसले के नतीजे में उनके खिलाफ अमृतसर के अंदर जुलूस निकाला, और उस जुलूस के अंदर उन्होंने अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी का एक जनाजे का मॉडल लेके गए कि यह रियाजुद्दीन सुहरावर्दी का जनाजा है। अब ये जनाजा उन्होंने पूरे शहर में घुमाया, और जो उसके लीडर थे जिन्होंने वो अल्लामा साहब का जनाजा अमृतसर में निकाला, वो आ गए थे, और देखिए अल्लाह की शान, देखिए ये कुदरत की शान है, मैं इसमें कोई करामत या कोई बात नहीं कर रहा हूँ, कि रात को इन्हें इशा की नमाज के बाद वो साहब जो लीडर थे, उनका गालिबन नाम सादिक था या कुछ इस, मुझे अगर भूल नहीं रहा, तो वो रात को अपने बिस्तर पर लेटे हैं और सुबह उनका इंतकाल हो चुका था। तो पूरे शहर में धूम मची थी कि तुम लोग और रियाजुद्दीन सुवर्दी का जनाजा निकालो, देखो तुम्हारा अपना जनाजा निकल गया। ये एक एक हकीकत है जो अल्लामा रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के साथ अमृतसर में हुई। हजरत मोहतरम, जब हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह पाकिस्तान आए, बहुत कम लोगों को ये बात मालूम है, और ये बात मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूँ, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो अहले सुन्नत वल जमात के हमारे अकाबरीन हैं और हमारे साथी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले, हुजूर पर दुरूद व सलाम पढ़ने वाले, पाकिस्तान बनने के बाद जमीयतुल उलमाए पाकिस्तान की कयाम जिन लोगों ने किया था, बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि जमीयतुल उलमाए पाकिस्तान की बुनियाद रखने वालों में हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी सर फहरिस्त हैं। मौलाना अबुल हसनात रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी बुनियाद लाहौर में रखी थी, और इसमें सबसे पहला जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमाए पाकिस्तान का वो अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह हैं। ये लोगों को बात बताई नहीं जाती, ना इसको रिकॉर्ड किया जाता है, लेकिन ये बताना बहुत जरूरी है कि जमीयतुल उलमाए पाकिस्तान के बानियों में हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह हैं, और पहले जनरल सेक्रेटरी अर्ली 50s के अंदर। अब मैं उसकी अगर उसके जो बुनियाद रखने की जो साल था वो अगर मुझे सही याद नहीं है, गालिबन 52-53 इस दौर में उसकी बुनियाद रखी गई, तो
फिर अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह उसके पहले जनरल सेक्रेटरी हैं। और चूंकि फिर अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी सियासत सियासी जिंदगी में एक्टिव नहीं रहे तो फिर पीछे हटते चले गए। हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह के साथ बहुत क्लोजली काम किया, क्योंकि हजरत मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह भी जमीयत उलमाए पाकिस्तान के सदर रह चुके हैं। और मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह ये पीर राय बख्श कॉलोनी कराची में रहते थे। मैं इनके घर में गया जब मैं छोटा सा था, तो वालिद साहब की अक्सर अल्हम्दुलिल्लाह इनसे मुलाकात भी रहती थी और कॉरेस्पॉन्डेंस भी रहती थी। तो मार्टन रोड से कोई खत पहुँचाना होता था, कोई लेटर पहुँचाना होता था, तो मैं पैदल चल के पीर राय बख्श कॉलोनी हजरत अल्लामा मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह के घर में जाना, उनके घर में मकतब में अल्हम्दुलिल्लाह कई दफ़ा मेरे जाने का इत्तेफाक हो। बड़ी मोहब्बत फरमाते थे, बड़ा नूरानी चेहरा था। अल्लाह तबारक व तआला हमारे इन बुजुर्गों को की रहमत की कब्रों को अपनी रहमत से भरे। तो जमीयत उलमाए पाकिस्तान के अलावा फिर हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने जमीयत हसान की बुनियाद रखी। जमीयत हसान के पहले सदर आजम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह थे, लेकिन याद रखिए आजम चिश्ती साहब को सदर बनाने वाले ये जो जमीयत एहसान की जो आइडिया था, ख्याल था, यह हजरत अल्लामा रियाजुद्दीन सुवर्दी का था, लेकिन आप खुद उसके जनरल सेक्रेटरी बने और आजम चिश्ती साहब को आपने उनका सदर बनाया। तो आजम चिश्ती साहब उसके पहले सदर और अल्लामा रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह जो नात खानी की पहली तंजीम पाकिस्तान में वजूद में आई वो थी जमीयत एहसान। बज़्म रियाज एक वक्त पे एक तंजीम थी जो आपके शागिर्दों ने जिसमें मोहम्मद अशरफ सुरवर्दी खास तौर पे नुमाया है, उन्होंने बज़्म रियाज के नाम से एक तंजीम भी बनाई जो बहुत अरसे तक चलती रही। और फिर अर्ली 70s के अंदर हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने कराची में अंजुमन अंदलीबान रियाज रसूल की बुनियाद रखी, जो फिर पूरी दुनिया में, खाली पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में नात खानी की एक अलामत बन गई। अंजुमन अंदलीबान रियाज रसूल के तहत सबसे पहला जो कुल पाकिस्तान महफिल नाब का प्रोग्राम मुनक्किद हुआ वो नश्तर पार्क में मुनक्किद हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह हजारों लोगों ने उस नश्तर पार्क के प्रोग्राम में शिरकत की। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज तक वो कुल पाकिस्तान महफिल नाब का सिलसिला जारी है। तो शुरू में नश्तर पार्क से इसकी इब्तदा हुई, लेकिन बाद में ये जामे बगदादी मस्जिद मार्टन रोड में जो पीछे ग्राउंड है उसमें फिर ये हर साल मुनक्किद हुई। बाज़ औक़ात ऐसा भी माहौल हुआ कि कराची में सख्त कर्फ्यू लगा हुआ है और लोग लियाकत आबाद में कर्फ्यू लगा हुआ है, दूसरे इलाकों में कर्फ्यू लगा हुआ है, लेकिन बगदादी मस्जिद के पीछे मैदान में कुल पाकिस्तान महफिल नात उस उन हालात में भी मुनक्किद हुई। कभी इसमें नागा नहीं हुआ। अल्लाह तबारक व तआला हजरत मौलाना अल्लामा सैयद मोहम्मद एजाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह और उनके बच्चों को और उनके मुरीदीन को और अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के उन तमाम शागिर्दों को मुरीदों को सलामत रखे जिन्होंने इस बेड़े को उठाया हुआ है। और हर साल ये कुल पाकिस्तान महफिल नात अल्हम्दुलिल्लाह बड़े तसलसल के साथ, बड़े एहतमाम के साथ इसी तरह से बगदादी मस्जिद में या उसके बाहर मैदान में मुनक्किद होती है। अल्लाह तबारक व तआला इसको कायम रखे। हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाजुद्दीन सुवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में बड़े बड़े नाम हैं, और शायद बहुत कम लोगों को मालूम हो कि मशहूर शायर जो जिनकी गजलें मशहूर हैं, जिनके गाने मशहूर हैं, इन्होंने जब शायरी की इब्तिदा की तो सबसे पहले इसला इन्होंने वालिद साहब से ली थी। और उस मशहूर नाम में कौन शामिल है? सागर सिद्दीकी। सागर सिद्दीकी साहब गर्चे मैंने तो उनको खैर कभी नहीं देखा, ना मुलाकात हुई है, लेकिन फसीउद्दीन साहब ने और वालिद साहब ने उनके बारे में उनको देखा है, उनको बताया भी है कि वो बेचारे बहरहाल शराब के नशे में रहते थे, लेकिन जब इन्होंने इब्तिदा की अपने शायरी की अपनी जवानी के अंदर तो इस्लाह में सबसे पहले इन्होंने जिसको उस्ताद बनाया था वो वालिद मोहतरम ही थे। वालिद मोहतरम ही उनकी इस्लाह किया करते थे। और यही वजह हुई कि जब सागर सिद्दीकी का इंतकाल हुआ तो उनके जो मद्दा थे, उनके जो जानने वाले थे, और सागर सिद्दीकी ने याद रखिए बेचारे ने पैसे देकर बहुत सारे लोगों के लिए उनकी नाचें गजलें और नज्में और ये सारी चीजें लिख के दी हैं, उनका बेचारों का मशगला ऐसा हो गया था। लेकिन सागर सिद्दीकी का जब इंतकाल हुआ तो उनके लोग, उनके जो मद्दाहीन थे, उनको पता था कि सागर सिद्दीकी के सबसे पहले उस्ताद अल्लामा रियाजुद्दीन सुवर्दी हैं। लिहाजा हजरत अल्लामा रियाजुद्दीन सुवर्दी को कराची से खास तौर पे बुलाया गया और सागर सिद्दीकी की कब्र के ऊपर जो कतबा लगाना था
वो वालिद साहब ही ने उसको रखा, क्योंकि वो वालिद साहब, लोगों की ख्वाहिश ये थी कि इनके उस्ताद जो है यहाँ के सागर सिद्दीकी की कब्र पे कदबा लगाए। तो बहरहाल ये एक बात थी। और मशहूर शायर भी और नात खान भी खालिद महमूद नक्शबंदी, ये भी वालिद साहब के शागिर्दों में से हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब के बेशुमार शागिर्द हैं, अंदाजा नहीं हजारों की तादाद में उनके शागिर्द हैं। नात कॉलेज की जब से बुनियाद रखी तो उसमें तो शागिर्दों का एक एक सैलाब आ गया, जिसके नतीजे में पूरी दुनिया के अंदर उनके शागिर्द नात खानी के हवाले से फैलते चले गए। कुल पाकिस्तान महफिल नात अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हो रही है, और अल्लाह तबारक व तआला इसको कायम और दायम रखे। हजरत मोहतरम, वालिद साहब की एक चीज है जो मैं इस बात को बड़े बड़े हसास तरीके से देखता हूँ। मैं अगर सादात की हिस्ट्री पढ़ अगर आप सादात की हिस्ट्री पढ़ें, नबी अलैहिस्सलाम से लेकर जितने भी सादात बुजुर्गाने दिन गुजरे हैं, आपको ये महसूस होगा नबी अलैहिस्सलाम तो वराउल वरा हैं, लेकिन सादात ने जो बुजुर्गाने दीन, उनकी मैं बात करता हूँ, और जो जो अल्हम्दुलिल्लाह दीन को समझने वाले हैं, दीन पर अमल करने वाले हैं, क्योंकि आजकल तो बहुत सारे ऐसे अल्लाह माफ करे सैयद भी हो गए जो दीन तो क्या वो तो दीन के खिलाफ काम करने लग गए। तो मैं तो ऐसे लोगों को सैयद मानते ही नहीं हूँ। सबसे पहली बात ये, अब जो भी होता रहे वो अल्लाह जानता है, क्योंकि सैयद होने का मतलब ये है कि तुम पर तो ज्यादा जिम्मेदारी है दीन की। तुम अपने आप को सैयद कह रहे हो, मौला अली की औलाद कह रहे हो, रसूल पाक अलैहिस्सलाम की औलाद कहते हो, सैयद फातिमा तज़ज़ारा रदी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद कहते हो, तो तुमको तो ज्यादा पाबंदी करनी चाहिए। तो एक सैयद होकर बदमाशी करे, एक सैयद होके बेहयाई करे, एक सैयद होके कादियानी हो जाए, एक सैयद होके किसी और मजहब में चला जाए, तो याद रखिए उसके खून में कहीं कहीं ना कहीं मिलावट जरूर हुई है। वो अपने आप को सैयद कहते रहे, सैयद वही है जो रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम का के दीन पर कायम रहे, दीन के दिफा में यानी चाबुक दस्त रहे, और दीन के लिए खड़ा होने की सलाहियत हो, और दीन पर बाअमल। ठीक है, खून का रिश्ता इंसान का अपनी जगह है, लेकिन जो सैयद होगा, जिसके दीन जिसके जिस्म में मौला अली का खून होगा, हजरत फातिमा तज़ारा रदी अल्लाह ताला अन्हा का खून होगा, नबी अलैहिस्सलाम की खूनी निस्बत होगी, वो कभी दीन से बेजार नहीं होगा। बड़ी माजरत के साथ ये मैं बात कहता हूँ, ये जिम्मेदारी है सादात की कि वो इस दीन की हिफाजत करें जो उनके आबा अजदाद ने दुनिया में फैलाया है, जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इंतखाब किया कि वो खातम नबीयीन बनाकर भेजे गए। तो इंसान सैयद बन जाए और फिर उसके बाद बदमाशी करे, तो ये सादात को जेब नहीं देता है। और ऐसे आदमी को सादात कहना भी ठीक है, अल्लाह जानता है हकीकत क्या है। याद रखिए रसूल करीम अलैहिस्सलाम की हदीस है, उसने फरमाया जिसने अपना नस्ब बदला, यानी आप हैं कुछ और बन कुछ गए, सैयद नहीं है और सैयद बन गए, सिद्दीकी नहीं है सिद्दीकी बन गए, तो याद रखिए उसने फरमाया जिसने अपना नस्ब चेंज किया उसने अपना ठिकाना जहन्नम में बनाया। तो ये ऐसी बात है कि जिसको बड़ा सीरियसली लेना चाहिए। तो मैं कह रहा था कि सादात की एक खसूसियत है कि सादात ने कभी दौलत से मोहब्बत नहीं की। अमीर सादात भी गुजरे, बहुत बड़े अमीर अमीर सादात, लेकिन उन्होंने दौलत से मोहब्बत नहीं की। उनके पास जो अल्लाह ने दौलत अता फरमाई वो अल्लाह उनको उन्होंने अल्लाह की राह में खर्च किया। सादात कभी भी दौलत के पुजारी नहीं होते, दौलत से मोहब्बत नहीं करते, दौलत अगर आती भी है तो वो अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए होती है। लेकिन सादात ने मैंने एक चीज देखी, और ये मेरा अपना मुशाहिदा है, ये कुरान नहीं है, ये हदीस नहीं है, ये किसी की बात नहीं है, ये मेरा अपना मुशाहिदा है, ये मेरा अपना मुतालिया है, ये मेरा अपना तजुर्बा है कि सादात जो होते हैं औलाद की मोहब्बत में बड़े शदीद होते हैं, माल की मोहब्बत में बिल्कुल उनमें शिद्दत नहीं होती, लेकिन औलाद से बड़ी शदीद मोहब्बत करते हैं। ये मैंने अपने वालिद में देखा, ये मैंने अपने दादा अपने वालिद से अपने दादा के बारे में सुना। और हम सादात की हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें ये नजर आता है कि वो औलाद के मामले में बड़े सेंसिटिव होते हैं, वो औलाद से बहुत मोहब्बत करते हैं, सख्ती भी करते हैं, दीन सिखाने में कोई लिहाज नहीं करते। और ये मोहब्बत का इजहार इसलिए होता है कि ये खून जो है ये मौला अली का खून है, ये खून हजरत फातिमा जहरा का खून है, ये हमने मुंतखब नहीं किया, ये हमारी चॉइस नहीं थी, ये रब कायनात की इनायत है कि जिसको जिसके यहाँ पैदा करते। तो ये सादात औलाद से मोहब्बत के मामले में काफी शदीद होते हैं, और इसका इसका इजहार आप मुख्तलिफ सादात बुजुर्गान दीन जो हैं अहले बैत उज़ाम हैं
उनकी आप हिस्ट्री से आप पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल साफ नजर आएगा कि वो औलाद के मामले में बड़े सेंसिटिव हैं। हजरत मोहतरम हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद राजद्वीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के कई मुरीद हैं, बेशुमार मुरीद हैं, लेकिन मैं चंद मुरीदों का इसलिए जिक्र करूंगा ताकि ये भी लोगों को पता चल जाए कि जिस तरह से आजकल रिक्रूटमेंट होती है ना मुरीदों की, अल्लामा रियाजुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने कभी नहीं चाहा कि कोई मेरा मुरीद बने जब तक कि किसी ने जबरदस्ती उनके मुरीद बनने की ख्वाहिश ना की हो। हमेशा आप टालते थे, कोई मुरीद बनेगा अच्छा भी कल आना, कोई मुरीद बनेगा अच्छा मैंने मैंने आपकी बैत करनी है, अच्छा भाई हाँ देखेंगे इसको, आप टालते रहते थे। फिर जब बार बार किसी की ख्वाहिश होती थी तो फिर आप मुरीद करते थे। आपके एक मुरीद हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, आज भी माशाल्लाह मौजूद हैं, जहीर खान साहब, कलेटन रोड में रहते थे। अब ये जहीर खान साहब वो हैं कि जिनको वालिद साहब ने कुरान पढ़ाया, कुरान ने कुरान की तफसीर पढ़ाई, फिक्र पढ़ाया, हदीस शरीफ पढ़ाई, इनको सारा मुझे याद है। हम छोटे थे उस वक्त काफी, और ये जहीर साहब इशा की नमाज के बाद वालिद साहब के साथ बैठते थे, तीन तीन चार चार घंटे रोजाना बैठ के इन्होंने कुरान करीम का मुताला करना, और ये बाकायदा नोट्स भी लिखते थे, और ये अब्बाजी के शागिर्द थे। लेकिन एक दिन उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि मैं आपका बैत होना चाहता हूँ, तो वालिद साहब ने उनको बैत नहीं किया। अब ये देखें अल्लाह की हिकमत है कि उन्होंने वालिद साहब ने उनको बैत नहीं किया, और वालिद साहब ने उनको अपने कादरी सिलसिले के जो बुजुर्ग थे हजरत मियाँ मोहम्मद नबी शाह जानपुरी रहमतुल्लाह अलैह उनके पास खुद लेके गए, कहा हजरत इनको आप बैत कीजिए, इनको बैत करो मैं। लेकिन यही फिर बाद में हुआ ये कि मियाँ मोहम्मद नबी शाह जानपुरी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों ने, कुछ लोगों ने, जैसे आजकल भी हो रहा है कि हमारे आले सुन्नत जमात हैं, बरेलवी मकतबा फिर, हम अपने आप को बरेलवी नहीं कहते हैं, याद रखिए हम आले सुन्नत जमात हैं, आला हजरत के पैरों की खाक है, उनके मानने वाले हैं, उनकी अकीदतमंद हैं, लेकिन हम अपने आप को बरेलवी इसलिए नहीं कहते हैं कि आप अपने आप को इस तरह से महदूद कर दें। आला हजरत का वही अकीदा है जो रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने दिया, जो सहाबाए किराम ने जिस पे अमल किया, जो अहले बैत उज़्ज़ाम ने दिया। तो हम आला हजरत को मानते हैं, आला हजरत के मुकल्लद हैं, आला हजरत के पैर की खाक हैं, लेकिन याद रखिए हम अपने आप को बरेलवी नहीं कहते। मुझे इसमें एक बात याद आ गई, ज़ियाउल्लाह साहब के जमाने में उन्होंने जब मजलिस से शूरा बनाई, जब मजलिस से शूरा बनाई तो ये जो इंटेलिजेंस के लोग होते हैं पाकिस्तान में, इनको CID कहा जाता है, ये मुख्तलिफ लोगों को रिक्रूट करना था इन्होंने मजलिस से शूरा के लिए, तो वालिद साहब के पास भी CID के एक साहब आए, और वो आके उनकी प्रोफाइल बनानी थी, तो वालिद साहब का उन्होंने इंटरव्यू किया। इंटरव्यू में कई सवाल थे, उसमें एक सवाल उनका यह था कि अल्लामा साहब ये बताइए कि आप कौन हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं मुसलमान हूं। तो वो CID के अफसर ने हंसकर कहा हजरत सभी मुसलमान हैं, आप हैं कौन? अब ये CID का अफसर जो था ये उनसे कुछ उगलवाना चाह रहा था, तो आपने फरमाया कि भाई हाँ सब मुसलमान हैं, तो आप ये कह दीजिए ज्यादा कि मैं सुन्नी मुसलमान हूं। उनका जी सारे बहुत सारे सब सुन्नी हैं, आप ये बताइए आप हैं कौन? अब ये खुद नहीं कहना चाह रहा कि आप क्या है, तो आपने कहा कि भाई अच्छा आपने और तकसीम कर रहे हैं मुसलमानों को, तो यूं कह लीजिए कि मैं सुन्नी मुसलमान हूं, हनफी फिके को फॉलो करता हूं। तो उनका जी बहुत सारे लोग हनफी फिके को फॉलो करते हैं, आपका क्या मकतब है फिक्र है? तो आपने फरमाया कि मैं इससे ज्यादा अपने आप को तकसीम नहीं कर सकता, हम सुन्नी मुसलमान हैं, फिक्र हनफी के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं, फिक्र हनफी को फॉलो करते हैं, हम और इससे ज्यादा अपने आप को तकसीम नहीं कर सकते। तो ही रिफ्यूज, आपने बिल्कुल मना कर दिया कि इससे ज्यादा तकसीम नहीं है, और आला हजरत ने कोई बरेलवी मकतब फिक्र नहीं बनाया। मैं फिर बार बार कहता हूँ आला हजरत ने रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम का वही दीन, वही मैसेज, वही पैगाम दिया जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने दिया, बगैर मिलावट के, याद रखिए। बाकी जगह मिलावट आई है, इसी वजह ये कहते हैं कि आले सुन्नत जमात का जो अकीदा है, आला हजरत का अकीदा है, यही वो अकीदा है जो सहाबे किराम का भी है, यही वो अकीदा है जो अहले बैत उज़्ज़ाम का भी है, यही वो अकीदा है जो 1400 साल तमाम उलमाए किराम की मेजोरिटी का अकीदा है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये इस तरह से वो बरेलवी मकतब फिक्र की बात नहीं, हम आले सुन्नत जमात हैं और हम आला हजरत के मानने वालों में से। तो हुआ यह कि जनाब वहां पर एक दिन हजरत मियाँ मोहम्मद नबी शाह जानपुरी रहमतुल्लाह अलैह के कुछ मुरीद थे, जो वालिद साहब के भी दोस्त थे, बड़े अकीदतमंद थे, लेकिन जिस तरह से फितनों का दौर शुरू हुआ है ना आजकल, आजकल तो हर चीज में जरा सी आप बात कर दीजिए आप फौरन काफिर हो जाते हैं, आप जरा सी बात कर दीजिए आप फौरन मुशरिक हो जाते हैं, आप जरा सी कोई बात कीजिए आप फौरन बिदअती होते हैं, यानी इस्लाम से निकलना तो बहुत ही आसान हो गया, लोग भी आपको निकालने के चक्कर में हैं,
और उलमा भी निकालने के चक्कर में है, रखने के चक्कर में कोई नहीं। तो अब ये मैं बात कर रहा हूँ 80s की बात कर रहा हूँ, 70s की बात कर रहा हूँ कि जब ये सिलसिला शुरू हुआ था कि इन तशद्दुद पसंदी इंतहा पसंदी के बस मैं ही सबसे अच्छा मुसलमान हूँ, मेरे अलावा तो कोई मुसलमान नहीं है, सब मुझे ही फॉलो करें और बाकी सारे जो हैं वो नालायक हैं। हजरत मियां मोहम्मद नबी शाहजहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ एक कुछ लोगों ने एक शोशा छोड़ दिया कि आला हजरत का फतवा यह है कि जनाब लाउड स्पीकर पे नमाज नहीं होती। अब वो क्या हुआ जनाब के हजरत मियां मोहम्मद नबी शाहजहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह जो वालिद साहब के पीरो मुर्शिद हैं, वो सिंधी होटल से लाखताबाद सिंधी होटल से रिक्शे में हर जुमे को यहीं आते थे बगदादी मस्जिद में, यहीं नमाज पढ़ते थे। अब मुरीदों ने ये जब शोचा छोड़ दिया तो हजरत मियां मोहम्मद नबी शाहजहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने इसरार किया कि जनाब आप लाउड स्पीकर पे नमाज बंद कर दें, आला हजरत का फतवा लाजमी तो अपने हमेशा लाउड स्पीकर पे नमाज होती थी, वो नमाज बंद हो गई। अब मोहल्ले के लोगों ने जो नमाज पढ़ने वाले की अक्सरियत है उन लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। तो एक अजीब इब्तला का मुसीबत आ गई कि जनाब पीर को खुश रखें या लोगों को खुश रखें। तो ये इस किस्म के फितने लोगों ने पैदा किए और उनमें ये सब लोग शामिल हो गए, उनके अपने शागिर्द भी शामिल हो गए जो इस तरह से बायस थे कि भाई नहीं यही ठीक है। तो इस किस्म के फितनों से भी अल्लामा रियाज़ुद्दीन सोबती रहमतुल्लाह अलैह गुजरे। उनके एक मुरीद थे याकूब सोहरावर्दी। अब ये शख्स जो था ये मस्जिद का खजांची भी था, वालिद साहब के साथ दिन जलसों में जाना, प्रोग्रामों में जाना, लेकिन एक वक्त ऐसे आई कि इनको लोगों ने चाबी भरी और ये भी जनाब अजीब अजीब उल्टी सीधी बातें करने लग गए और इन्होंने भी फितना पैदा करना शुरू कर दिया। तो ये मुरीद भी उनकी आजमाइश बने, इसलिए वो वालिद साहब अक्सर कहा करते थे कि अल्लाह ताला बाज मुरीद बनाता है पीर की आजमाइश के लिए और बाज मुरीदों की आजमाइश के लिए पीर को आजमाइश बना देता है। तो अल्लाह तबारिक व तआला इसी तरह से उनके एक और शागिर्द थे, मुरीद तो नहीं थे वो शागिर्द थे, जो वहां मार्टन रोड में ही रहते थे और वो बड़े सेक्शन ऑफिसर थे, नाम उनका भूल गया मैं जनाब। तो वो जनाब कुरान शरीफ उनसे पढ़ा, सब कुछ उनसे पढ़ा, लेकिन फिर वो आखिर में आके जनाब किसी यही शिरक व बिदअत और ये चीज गलत है और ये चीज गलत है जरा जरा सी बातों पर इस तरह के फतवे देना शुरू कर दिए। वो उनके लिए बड़ी आजमाइश बन गए। तो उनकी आजमाइश दुश्मनों से नहीं, वो उन लोगों से भी हुई है जो उनके किसी जमाने में बड़े करीब थे। और ये होता है, इमाम हुसैन को करबला में बुलाकर शहीद कराने वालों में वो भी जिम्मेदार हैं जिन्होंने इमाम हुसैन को बुलाया और हजरत मुस्लिम बिन अकील के पीछे नमाज पढ़ते हुए हजरत मुस्लिम बिन अकील को अकेले छोड़ के चले गए थे और नमाज में से भाग गए थे। यही ऐसे ही लोग हैं जो अल्लाह के नेक बंदों के लिए आजमाइश बन जाते हैं। तो हजरत अल्लामा रियाज़ुद्दीन सोबती रहमतुल्लाह अलैह की इस तरह से भी आजमाइश हुई। हजरत मियाँ इकबाल हमीद सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह जो वालिद साहब के पीर भाई हैं और हजरत अबुल फैज सैयद कलंदर अली शाह साहब सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े खलीफा हैं, हजरत चौधरी इकबाल हमीद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हमेशा कुल पाकिस्तान महफिल नात की सरपरस्ती की। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि उनके मुरीदों में से उन्होंने ऐसा शोशा छोड़ दिया कि जनाब ये कुल पाकिस्तान महफिल नात होती है, इस पे तो हजारों रुपए खर्च होता है, तो इसको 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 बंद किया जाए, इसको पैसे को जाया होने से बचाया जाए। और दो तीन साल इसमें उनके मरीदों की बड़ी काविश रही कि किसी तरह से ये कुल पाकिस्तान महफिल नात बंद हो जाए, लेकिन हुजूर के सदके में अल्लामा रियाज़ुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह इस्तिकामत पर रहे और अल्हम्दुलिल्लाह वो महफिल नात जारी रही। और फिर चौधरी इकबाल हमीद साहब भी माशाल्लाह उसमें बड़ी जौक व शौक से आते रहे, लेकिन उनके मुरीद उनको भड़काते रहे। तो ये चीजें जो हैं, ये मैं आपको जो मेरा मकसद इन चीजों को बयान करने का ये नहीं है कि जो खुले दुश्मन हैं वही कोई आपको रोकना चाहते हैं आपके मिशन से, बहुत सारे लोग आपके करीब होते हैं, बज़ाहिर करीब होते हैं, लेकिन वो भी आपके मिशन को आपसे रोकना चाहते हैं। लेकिन अल्लाह अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाज़ुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ये अल्लाह ने उनको वो बसीरत अता फरमाई थी और वो इस्तिकामत अता फरमाई थी कि दोस्तों की दुश्मनी के बावजूद और दुश्मनों की खुली दुश्मनी के बावजूद जो मिशन था उस पर वो कायम रहे, जो मिशन था उस पर वो कायम रहे और उनको कोई चीज डगमगा ना सकी। और फिर बिल आखिर हजरत मियां मोहम्मद नबी शाहजहानपुरी रहमतुल्लाह अलैह बिल आखिर वो भी फाइनली इस बात पे कन्विंस हो गए कि लाउड स्पीकर पे नमाज हो सकती है। तो 4-5 साल ये मसला रहा, फिर आखिर में वो भी अल्हम्दुलिल्लाह नमाज आके लाउड स्पीकर पे नमाज शुरू हो गई, फिर नमाज पढ़ते रहे।
हजरत मोहतरम हजरत अलामा सैयद नूरुद्दीन सोढ़ी रहमतुल्लाह अलैह की तरबियत में आपको बताना चाहता हूँ। देखिए, मसाजिद में तकरीर करना, मदरसे के अंदर अपने स्टूडेंट्स की तरबियत करना, इज्तिमाई तरबियत करना, वो एक अलग चीज़ है। मैं आपको बताता हूँ घर के अंदर अपनी औलाद की तरबियत उन्होंने कैसे की, और मैं अपने बारे में बताना चाहता हूँ, और मैं आपको बताऊँ कि किस कदर अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अपना डर अता फरमाया था और किस कदर अल्हम्दुलिल्लाह दीन की बसीरत अता फरमाई थी। याद रखिए, दीन का इल्म होना और दीन का फहम इदराक और बसीरत दीन के बारे में होना, ये बहुत अलग चीजें हैं। इल्म तो बहुत लोगों के पास है, जाकिर नाइक साहब के पास भी इल्म है, ये अपना गांधी साहब के पास भी इल्म है, डॉक्टर असरार साहब के पास भी इल्म है, इन सब के पास इल्म जरूर है। बसीरत किसी किसी को मिलती है, द एसेंस ऑफ दीन किसी किसी को समझ में आता है, ये अल्लाह की इनायत होती है। इसी को इल्म लदुन्नी कहा जाता है कि किताबों से पढ़ने के बाद उसके अंदर जो असल मैसेज है उसको समझ। एक मैं अपनी दो बातें करता हूं कि किस तरह से घर के अंदर, अब ये चीजें हुआ है जो लोगों को मालूम नहीं। एक दफा मैं सऊदी अरब में, जिस जमाने में यूनिवर्सिटी में था, मैं कराची आया छुट्टियों के अंदर, तो वालिद साहब ने शिकायत की एक साहब की जो मस्जिद की दुकानों में, एक दुकान में हलवाई का काम करते थे, और ये शख्स वालिद साहब के बड़ा खिलाफ था, बे इंतहा खिलाफ, बल्कि इसने बगदादी मस्जिद के तामीर नौ के अंदर सबसे बड़ी रुकावट यही दुकानदार रहा। तो आप घर में, मैं बैठा था, वालिद साहब के साथ बैठा हुआ था, तो आप थोड़े से आजुर्दा हाल थे, थोड़े से रंजीदा थे, तो मुझसे ऐसे ही आपने जिक्र किया कि ये देखो, ये जो मिठाई वाला है, इसहाक उसका नाम था, ये इसने बड़ा परेशान किया हुआ है, और ये देखो मस्जिद की तामीर में सबसे बड़ी रुकावट है, और ये बड़ी मुखालफत करता है, इसकी दुकान में मेरे खिलाफ बड़ी बातें होती। जब वाली साहब की जबान से ये लफ्ज सुना मैंने, ये जुमले सुने मैंने, तो मैंने बढ़कर, पता है, मैंने उनसे ये कहा, मैंने कहा, अब्बा जी, ये इंसान, इसकी क्या हकीकत है, ये हमारे जूते की ठोकर पर है। आप यकीन करें, जैसे ही मैंने जुमला निकाला, वालिद साहब का तो रंग एकदम बदल गया और जलाल में आ गए। आप देखिए, मैं उनके मुखालिफ की मुखालफत कर रहा हूं और मैं उनकी हिमायत कर रहा हूं, और मैं ये कह रहा हूं कि ये आपका जो मुखालिफ है, ये हमारे जूते की ठोकर पर है। आप खड़े हो गए, आपने बोला, तुमने इतना तकबर वाला जुमला अपने मुंह से कैसे निकाला, फौरन तुमने इतना तकबर वाला जुमला कैसे अपने मुंह से निकाला, अल्लाह से तो फौरन तौबा मांगो। तो आप ये देखिए कि वो ये भी नहीं, हम वो ये देख नहीं सके कि उनके अपनी, उनकी औलाद उनकी हिमायत में उनके मुखालिफ के लिए ऐसा जुमला कहे जिससे तकबर का इजहार होगा। मुझे फौरन उन्होंने डांटा, और मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था, उसमें कोई बच्चा नहीं था। ये उनकी तरबियत है कि उन्होंने हमको इस तरह से रेस किया कि जो एक दीन में दीन का तरीका होता है, और गलती करने पर फौरन इसलाह करते थे। वाली साहब की एक बड़ी अच्छी बात यह थी कि हम उनसे दीन के मामले में बिला झिझक बात कर सकते थे। दीन के मामले में कभी ऐसी बात नहीं हुई कि हमने कोई ऐसा सवाल किया और उन्होंने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुमने कैसा सवाल कर दिया, बिला झिझक। और उन्होंने ही हमें इनकरेज किया अल्हम्दुलिल्लाह कि दुनिया में, हमारे इस इस्लाम में जितने भी मकादब फिक्र हैं, उनके उलमा की किताबें पढ़ें, ताकि आपको समझ में आ जाए कि आपके अकीदे में और उनके अकीदे में फर्क कहाँ आता है। कराची में जमीत सना खान रसूल हम बच्चों की एक तंजीम थी, और हमने वहाँ दारुल मुतालिया खोला बगदादी मस्जिद में, ऊपर कमरे में। तो उस जमाने में प्रोफेसर गफूर साहब हमारे इलाके के MNA थे, जमात इस्लामी की सीट पर वो उनका इंतखाब हुआ था, और प्रोफेसर गफूर साहब बहुत अच्छी तरह जानते, मुझे भी जानते रहे उसको, क्योंकि हम स्टूडेंट थे। तो उन्होंने मौलाना मौदूदी की जितनी किताबें, तकरीबन 100 से भी ज्यादा, उन किताबों का पूरा हमें मुफ्त उन्होंने हमें तोहफा दिया, ताकि हम दौड़ मुताले में रखें। मैंने मौलाना मौदूदी का उन तमाम किताबों का मुताला अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरह से किया। वालिद साहब ने कभी नहीं कहा कि तुम इनकी किताबें मत पढ़ो।
क्योंकि वाली साहब ने हमारी तरबियत बड़ी सख्त की हुई थी, हमें बता दिया था अब हमारी तालीम के दौरान जब हम मदरसे में पढ़ रहे थे दारुल सुरुतिया में, कि सच क्या है झूठ क्या है। और दूसरे मकाते बेफिक्र के लोग अकीदे आले सुन्नत जमात के काउंटर में जो बात करते हैं वो कितनी कमजोर है और क्यों कमजोर है, तो वो हमारी तरबियत थी। तो हमने तमाम मकातब फिक्र, शिया मकतब फिक्र, सुन्नी मकतब फिक्र, आई मीन देवबंदी मकतब फिक्र, अहले हदीस, सबको पढ़ा। लेकिन उन्होंने जब एक दफा क्या हुआ कि कादियानियों ने अपना एक रिसाला भी एक हमारे दारुल मुताले के लिए खुद सब्सक्रिप्शन उसकी बना दी, भेजना शुरू कर दिया। तो उनका वो रिसाला होता था अल-फजल, तो वो जब आया तो मैं इत्तेफाक से उसको पढ़ रहा था, तो वाली साहब ने देखा मुझे, अल-फजल, कहने ये क्या पढ़ रहा है। मैंने कहा ये किताब है, ये रिसाला है जो कादियानी लोगों ने हमारे लिए फ्री सब्सक्राइब कराया। तो आपने फरमाया बेटा अभी तुम इसको नहीं पढ़ना, सिर्फ उससे रोका हमको, कहने के अभी इसको नहीं पढ़ना, तुम्हें अभी और मजबूत होना है और तुम्हें अभी और दीन सीखना है, तुम अभी इतने कादियानी मकतब है फिक्र जो है वो इतने धोखे के साथ, इतने जैसे कहते ना कि कड़वी गोली के ऊपर बड़ा शुगर कोटिंग करके वो जहर देने करने की कोशिश करते हैं। मुझे उन्होंने कहा कि तुम सब पढ़ो कोई हर्ज नहीं, लेकिन इनको इसलिए नहीं पढ़ना कि तुम अभी इतने मजबूत नहीं हो, क्योंकि ये लोग जिस तरह से अपने मजहब की तबलीग करते हैं बहुत अच्छे अच्छे लोगों को ये गुमराह कर देते हैं, उससे हमें रोका उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद हमने पढ़ा कादियानी की किताबें, मिर्जा साहब की किताबें मेरे पास पढ़ी यहाँ पर, लेकिन उस वक्त चूंकि हम नौजवान थे, स्कूल में स्टूडेंट थे 10वीं 11वीं जमात में, तो उसने कहा नहीं अभी नहीं, अभी तुमको नहीं पढ़ना, इसको बाद में पढ़ना। तो ये वो चीजें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब ने हमारी तरबियत के अंदर इसको रखा, और बड़ी छोटी छोटी चीजों का आप जायजा लेते थे और रहनुमाई फरमाया करते थे। मैंने कराची में इलेक्शन लड़ा सिटी काउंसिलर का, कराची सिटी काउंसिलर का इलेक्शन लड़ा, अपने हल्के से इलेक्शन लड़ा। उस जमाने में मैं यूनिवर्सिटी एनईडी यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग पढ़ रहा था, और ये आजकल हमारे जो भाई हैं माशाल्लाह सरवत एजाज साहब, ये मेरे चीफ पोलिंग एजेंट थे, इन सब का लीडर मैं ही था। अल्लाह तबारक व तआला सरवत एजाज को खूब बरकत अता फरमाए और उनको हिम्मत अता फरमाए, ये क्लिंटन रोड में रहते थे, तो इन सब का जो लीडर था वो मैं ही था उस जमाने में वहां पर। तो इलेक्शन लड़ा मैंने, तो वालिद साहब को मैं कहता था कि वालिद साहब आप मेरी कॉर्नर मीटिंग में आप मेरे साथ चलें, लेकिन वो नहीं जाते थे, वो कहते थे नहीं, क्योंकि मेरे जो मुखालिफ लोग थे, बाकी लोग भी थे, जमात इस्लामी के उम्मीदवार थे खाजी साहब, एक अब्बासी साहब भी थे, लेकिन जो मेन अपोनेंट थे वो थे डिप्टी अबरार मोहियुद्दीन साहब, ये सिटिंग काउंसिलर थे और ये अपने री इलेक्शन में थे, और ये पुराने मेरे वालिद साहब की उम्र थे वो, तो और वालिद साहब से उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती भी थी, तो वालिद साहब मेरे किसी कॉर्नर मीटिंग में ना जाए। एक दिन मैंने उनको बहुत जोर दिया, मैंने कहा नहीं अब्बा जी आज तो आप चलें, क्योंकि ये जो मीटिंग है ये बड़ा अबरार मोहियुद्दीन साहब का जो गढ़ है उसमें है, आज आप चलें, बस आप फिर ना जाएं, बस एक मीटिंग में चले जाएं। तो वालिद साहब कहने का अच्छा ठीक है चलते हैं। तो ये जो न्यू टाउन का थाना है इसके बिल्कुल सामने मैदान छोटा सा है, अब पता नहीं क्या कैफियत है वहां पर, क्योंकि इंक्रोचमेंट तो पाकिस्तान में बहुत हो गई, तो वहां पर टेंट लगा के हमने कॉर्नर मीटिंग की। वालिद साहब को मैं जबरदस्ती लेके गया अपनी मोटरसाइकिल पे, और अब बहरहाल तकरीरें हुई, वालिद साहब की जब तकरीर हुई अब आप अंदाजा लगाइए, वालिद साहब वहां तकरीर, अब मैं उनको चाहिए था मेरी हिमायत करते, वालिद साहब तकरीर में कहते हैं कि देखें ये मेरा बेटा है, ये खड़ा हो गया इलेक्शन में, इसको मैंने बहुत मना किया है, ये मानता नहीं है, अब आपकी मर्जी है आप इसको वोट दें, लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि अबरार मोहियुद्दीन साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं और अबरार मोहियुद्दीन साहब की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, ये मेरा बेटा है जरूर है, लेकिन ये इलेक्शन में अपनी मर्जी से खड़ा हुआ है, आपकी मर्जी है कि आप इसको वोट दें या अबरार साहब को वोट दें, ये उन्होंने कह के आ गए। तो इस तरह से वालिद साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तरबियत की है, हमारी रहनुमाई की है, कि वो जिस हक बात उनकी जबान पर अपनी औलाद के लिए भी अगर वो समझते थे कि ये बात सही नहीं है, वो उसको कहते हुए प्राइवेट लाइफ यानी घर की तनहाई में भी कि वो उससे झिझकते नहीं थे। वालिद साहब के असातिज़ा में एक बड़ा नाम है हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस मेरिठी, ये मौलाना मोहम्मद इदरीस मेरिठी वो है जिन्होंने वालिद साहब को फारसी पढ़ाई, क्योंकि वालिद साहब मुंशी फाजिल भी थे, मुंशी फाजिल उस जमाने में, अब तो पता नहीं होता है कि नहीं होता है,
ये कोर्सेज होते थे आर्ट्स के, यानी लैंग्वेजेस के कोर्सेज होते थे। तो मुंशी फाजिल वो कोर्स था जिसमें फारसी जबान की सर्टिफिकेशन हासिल होती थी। तो मोहम्मद इदरीस मेरठी, हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस मेरठी, ये जामे बिन नोरिया, जो जिसको उस जमाने में न्यू टाउन कहा जाता था, उसमें मुदर्रिस थे और बड़े सीनियर मुदर्रिस थे और देवबंद मकतबा फिक्र के थे, और वालिद साहब इनकी बड़ी इज्जत करते थे और ये वालिद साहब की बड़ी इज्जत करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह सैयद एजाजुद्दीन सोहरावर्दी को जब कुरान करीम हिफ्ज करने का ख्याल हुआ तो हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस मेरठी ही ने अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर वालिद साहब के कहने पर सैयद मोहम्मद एजाजुद्दीन सोहरावर्दी साहब को अल्हम्दुलिल्लाह कुरान करीम हिफ्ज की क्लासों में दाखिला भी अल्हम्दुलिल्लाह वहां इनको मिला। हजरत मोहतरम, मैं एक बात ये बताऊं कि वालिद साहब गरचे अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत जमात के सरखेल हैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर, और हमें अपने सुन्नी होने का सर्टिफिकेट किसी जमात से, किसी पीर साहब से, किसी मौलवी साहब से नहीं चाहिए, ये याद रखिए। हमारी पूरी हिस्ट्री है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की इब्तदा से, क्या हिंदुस्तान से पूरी हिस्ट्री है। तो अब बाद में माशाल्लाह अब हमारे यहाँ ऐसे सुन्नी भाई भी आ गए कि वो अपने अलावा किसी को सुन्नी समझते नहीं है। बहरहाल ये उनका अपना मसला है, हमें उससे मसला नहीं। लेकिन वालिद साहब का जो अंदाज़ बयान था, मैं कहता हूँ वो इतना महज़बाना होता था और दलेराना होता था, यानी कंप्रोमाइज नहीं था लेकिन तहजीब के साथ। आज हमारे उलमा का अगर किसी से इख्तलाफ हो जाता है तो जनाब वो तो दूसरे की तो बेइज्जती करने में जरा सा नहीं झिझकते, वो तो उसकी माँ बाप को एक ही कर देते, अल्लाह अकबर। वालिद साहब जितना खुलकर मकतब आले सुन्नत जमात आला हजरत का मसला, जिसे हम कहते हैं, उसका दिफा करते थे, कोई इतना नहीं करता था, लेकिन तहजीब की जबान इस्तेमाल करते, गैर महजब जबान इस्तेमाल नहीं की। आप अकायद पे बात करते थे, पर्सनैलिटीज पे बात नहीं होती थी, किसी का नाम लेकर उसको जलील नहीं करना होता था, और अकीदे की बात होती थी, मसले की बात होती थी, और उसको समझाना मकसूद होता था, इसलाह मकसूद होती थी, तजलील करना मकसूद नहीं होता था। और बाहरा हुआ कि बगदादी मस्जिद से आगे थोड़े से फासले के ऊपर मुबारक मस्जिद है, जो देवबंद मकतबा फिक्र का बहुत बड़ा गढ़ है। वहां पर सुनहरी मस्जिद किसी जमाने में ये आहले सुन्नत जमात की थी, लेकिन बाद में इस पे बिनोरी टाउन वालों का कब्जा हो गया, वहां भी हो गया। अब वहां से शोशे छूटते थे तो वालिद साहब ही उनका मुकाबला करते थे वहां, और कौन सुन्नी आलिम था वहां पर, लेकिन बड़ी तहजीब के साथ। आपने शख्सियात को गालम गलोच नहीं की और उनको कुफर और शिर्क के फतवे नहीं दिए, आप अपना मकतब फिक्र बयान करते थे और कुरान और हदीस से उसको साबित करते थे। गलीज जबान या लच्चर जबान या गालम गलोच वाली जबान या कुफर और बिदत के फतवे देने वाली जबान शिर्क, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे वालिद साहब ने कभी इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन उनसे ज्यादा कराची के अंदर एक वक्त था हजरत मौलाना मोहम्मद शफी का, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद इस बात का गवाह हूँ, हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद शफी काडवी रहमतुल्लाह अलैह बगदादी मस्जिद में आए और आते थे वो हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स पाक में, जो पहली मुहर्रम को होता था, हर साल आते थे वो और दूसरे मौके पे भी आते थे। हजरत मौलाना मोहम्मद शफी काडवी रहमतुल्लाह अलैह खुद कहा कि मैं हम कराची आए हैं तो कराची में अल्लामा रियाजुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीरें करके हमने तकरीरें करना सीखी हैं। ये मौलाना शफी काडवी साहब का एतराफ था, उस जमाने में मोहब्बत करते थे। एक कुछ लोग हजरत मौलाना शाह महमूद रानी रहमतुल्लाह अलैह के पास चले गए और उनसे शिकायत की कि कल रात को उस्मानिया महाजर कॉलोनी में जो जलसा हुआ था उसमें अल्लामा रियाजुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह ने आपकी मुखालफत की। हुआ ये था कि हजरत अल्लामा मौलाना शाह महमूद रानी रहमतुल्लाह अलैह को उस्मानिया महाजर कॉलोनी वालों ने किसी ईद मिलादुन नबी के जलसे के लिए बुलाया, लेकिन चूंकि वो गरीबों की बस्ती है और इतना जौक शौक भी लोगों में नहीं था तो बहुत कम लोग आए होंगे या फिर वो यहाँ कोई भी नहीं होगा। और हजरत अल्लामा शाह महमूद रानी रहमतुल्लाह अलैह वहां जलसे में पहुंच गए जो उन्होंने वक्त दिया था। अब जब वहां पहुंचे तो वहां मुश्किल से चार पांच आदमी बैठे हुए थे, तो मौलाना शाह महमूद रानी रहमतुल्लाह अलैह आपने फरमाया कि देखो यहाँ तो कोई है ही नहीं, सिर्फ इंतजामिया के वो लोग बैठे हुए, बाकी लोग कहाँ हैं, और आपने जो मुझे वक्त दिया था मैं उस वक्त पे पहुंच गया हूँ। तो हजरत नूरानी मियाँ रहमतुल्लाह अलैह वहां से चले गए। तो ये उस्मानिया महाजर जो जलसे का इंतजाम कर रहे थे ये भागे भागे बगदादी मस्जिद आ गए, वहां से करीब कहते तो वो तो हमारा तो मामला खराब हो गया, नूरानी मियाँ नाराज होकर चले गए, उस वक्त लोग नहीं आए थे तो अब लोग आ गए तो बराह करम आप आ जाए। तो वालिद साहब चले गए, तो वालिद साहब क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इन तमाम
बुजुर्ग उलमा से सीनियर आलिम, तो आपने अपनी तकरीर में ये कह दिया कि भाई नूरानी मियाँ नाराज होके नहीं जाने चाहिए था, वो वहां रहते और चाहे एक आदमी बैठा हुआ था, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक भी है ना कि मेरी आयत को, मेरी बात को पहुंचाओ, चाहो एक आदमी तक पहुंचाओ। तो ये बात उन्होंने कही, तो किसी ने अगले दिन जाके मेमन मस्जिद में मौलाना शाह नूरानी रहमतुल्लाह अलैह को बता दिया कि देखिए जो मिर्ची लगाने वाले लोग होते हैं ना, वो जरूरी नहीं कि वो दूसरे मकतबे फिक्र के हों, आपके अपने मकतबे फिक्र में भी ऐसे ही हैं जो लड़ाई और गलत फहमियां पैदा करना चाहते हैं, इनसे भी होशियार होना चाहिए, ज्यादा इनसे ज्यादा होशियार होना चाहिए। तो वो पहुंच गया नूरानी मियाँ के पास कि जनाब क्या आप रात को अल्लामा साहब ने ये बात कही है, तो कुर्बान जाए हजरत अल्लामा मौलाना शाह नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के, उनके ज़र्फ़ के और उनकी उनके उनके मकाम के। आपने जवाब में क्या कहा, आपने ये नहीं कहा हो ये तो अल्लामा साहब ने क्या कह दिया, हमको कहना नहीं चाहिए था। आपने फरमाया अल्लामा रियाजुद्दीन सुरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह अबुल फैज कलंदरवी शाह साहब के मुरीद हैं, उनको हक है वो कहें। उनको नूरानी मियाँ ने उनको बिल्कुल शटअप कर दिया, जो आदमी वो कंप्लेन लेके गया था, कि उनको हक है वो जो कहें। ये थे हमारे बुजुर्ग जो जिनमें ज़र्फ और जिनमें कमाल था अदब और एहतराम का। आज हमारे उलमा में ये चीज बहुत कम रह गई है। आज अपनी जबान से आप गलती से भी कोई बात निकाल दें जनाब, आपकी तो इज्जत के पीछे वो पड़ जाते हैं, जब तक आप पूरी तरह से जलील ना हो जाए वो छोड़ते नहीं। अल्लामा रियाज़ुद्दीन सुरवर्दी हों, हज़रत अल्लामा शाह नूरानी रहमतुल्लाह अलैह हों, मेरे वालिद साहब, हमारा घर जो था चाहे वो एक कमरे का था, लेकिन उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बचपन से लेकर उलमा को आते जाते देखा। कराची के करीम और उलमा अहले सुन्नत जमात वहां आती थी, और एक जमाने में जमीयत, एक तो है था जमात अहले सुन्नत, फिर एक जमीयत अहले सुन्नत भी बनी थी, हजरत मौलाना मुजफ्फर हुसैन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, ये कराची में बहुत मशहूर आलिम होते थे, मुफ्ती थे हजरत मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब, और इनके बेटे जो थे वो कराची टेलीविजन में बड़े अच्छे ओहदे पर भी फाइज रहे। तो इनकी क्यादत में जमीयत अहले सुन्नत भी बनाई गई थी, और उसमें वो उसकी मीटिंग हमारे घर में हुई थी। हजरत मौलाना मोहम्मद उमर नईमी जो कराची वाले, एक तो मौलाना मोहम्मद उमर अच्छे भी लाहौर में भी होते हैं, वो भी वालिद साहब के बड़े अच्छे दोस्त थे, ये मौलाना मोहम्मद उमर नईमी ये कराची में होते थे, अथर नईमी साहब के वालिद साहब इन ये, और अपना मौलाना अथर नईमी, मौलाना मुजफ्फर हुसैन देहलवी, हैदरी दवाखाना जो सिविल अस्पताल के सामने है, वहां जो पीर साहब थे माशाल्लाह बड़े हकीम भी थे, वो मुश्ताक हैदरी साहब, ये और अल्लाह ताला हमारे हजरत मौलाना जमील अहमद नईमी साहब, अल्लाह ताला उनकी उम्र में बरकत दे, ये लोग हमारे घरों पे अक्सर आना, बातचीत करना। तो उलमा की सोबत में वक्त हमने बचपन में गुजारा है, और वालिद साहब से बड़ी मोहब्बत करते थे। दारुल अमजदिया के उलमा में सबसे ज्यादा वालिद साहब के करीब हजरत मौलाना मोहम्मद हसन हक्कानी रहमतुल्लाह अलैह थे। वालिद साहब से बेइंतहा मोहब्बत करना, वालिद साहब का बड़ा एहतराम करना, वालिद साहब भी उनका बड़ा एहतराम करते थे। तो ये जो वो उलमा का गुरोह था जो इख्तलाफ अदब से होता था, मौलाना शफी काड़वी रहमतुल्लाह अलैह बेइंतहा मोहब्बत फरमाया करते थे वालिद साहब के साथ, वालिद साहब को भी उनसे बेइंतहा अकीदत और मोहब्बत थी। हजरत मोहतरम, ये उलमा का आपस में ताल्लुकात थे। आज जो हमारे आले सुंदर जमात, जिसे हम बरेलवी मकतबे फिक्र कह लें, उसमें जिस तरह से तोड़ फोड़ हो चुकी है, हर पीर एक एक मकतबे फिक्र बन गया है, हर आलिम एक मकतबे फिक्र बन गया है, और उलमा अहले सुन्नत वल जमात को तकसीम कर दिया गया है, और जरा जरा सी बातों पे हम एक दूसरे को कुफर शिरक और बिदत के फतवे हम खुद देने लग गए, जबकि ये बीमारी दूसरे मकातबे फिक्र में थी, सुन्नियों में नहीं थी। हम मैं बचपन में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तकरीरें शुरू की हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं डंके की चोट पे अपने स्टूडेंट लाइफ में कहता था कि ये जो मुसीबतें हैं तकसीम की, ये दूसरे में आले सुन्नत जमात में नहीं है, आज हम सबसे ज्यादा मुंतशिर हैं। हजरत मोहतरम, बस आखिरी बात अर्ज करता हूँ, पर वक्त हो गया, इंशाल्लाह बाकी बाकी हैं कि जो मैं इंशाल्लाह बाद में करूँगा। जब भी कोई ऐसा मसला होता था कराची के अंदर कि जिसमें दो मकातिब फिक्र में तसादुम हो, मसलन एक दफ़ा बिनोरिया टाउन की जो मस्जिद है, न्यू टाउन जिसे कहा जाता था, उसमें और उनकी जो साथ में जो गली है उसके साथ कोठियां शुरू हो जाती हैं, तो वहां वालिद साहब के एक दोस्त थे जो डॉक्टर थे, ये हर साल मिलाद शरीफ का जलसा करते थे, और इसमें हजरत अल्लामा मौलाना शफी काड़वी रहमतुल्लाह अलैह भी अक्सर आया करते थे, वालिद साहब भी जाया करते थे। तो एक एक साल ऐसा हुआ कि वहां पर बिनोरी टाउन के जो हमारे स्टूडेंट थे उन्होंने कहा कि भाई हम इस मिलाद को नहीं करने देंगे, क्योंकि लाजमी तौर पर वो लोग मिलाद शरीफ के मुखालिफ हैं।
तो और यही वो जगह है जहां पर मौलाना शफी उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह पे कातिलाना हमला भी हुआ था। तो अगले साल जब प्रोग्राम हुआ तो वालिद साहब गए और वालिद साहब को बुलाया गया, और वहां अल्हम्दुलिल्लाह चूंकि वो जिन साहब की कोठी थी वो अपने प्रॉपर्टी पे कर रहे थे, तो वहां पुलिस के पहरे में बाकायदा प्रोग्राम हुआ और वालिद साहब ने वहां पर तकरीर करके मिलाज शरीफ की जो परमिसिबिलिटी है, मिलाज शरीफ की जो जो इजाजत है, मिलाज शरीफ की जो फजीलत है वो बयान किया अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी ये बिन्नौरी टाउन के स्टूडेंट जितने थे वो मस्जिद के दरवाजे पे बैठे पूरी उनकी तकरीर सुनते रहे। यानी मुराद ये कि मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि ये वो उलमा थे जो डरते नहीं थे, लेकिन बात जब सलीके से करते थे तो मुखालफीन को भी मौका नहीं मिलता था कि वो कोई एतराज कर सकें या हमला करें या उसको रोकने की कोशिश करें। आज हम अहले सुन्नत जमात ने इस तरीके को छोड़ दिया है, तो उसके नतीजे में हुआ यह कि हम तकसीम से तकसीम दर होते चले जा रहे हैं। हजरत मोहतरम वाली साहब महफिल नात में आदाब का बहुत ख्याल रखते थे। एक दफा एक पीर साहब आए और वो जनाब अपने मुरीदों के बहुत बड़े हुजूम के साथ आए, और अभी महफिल नात हो रही थी, कोई साहब नात शरीफ पढ़ रहे थे, इन्होंने आके जोर से अल्लाह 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 का स्टेज के पास आके वर्ड शुरू कर दिया। अब वो सारी महफिल नात उधड़ बदड़ हो गई, क्योंकि इन्होंने तो जोर जोर से जिक्र शुरू कर दिया और उनकी नात शरीफ वो पढ़ रहे थे। तो वाले साहब ने उनको कहा कि देखिए यहाँ नाश आप अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन आप जिक्र जिस तरह से कर रहे हैं उससे आपको चाहिए था या तो वेट करते ताकि नात खत्म हो जाती, या फिर आप कहीं दूर से चले जाते ताकि यहाँ डिस्टरबेंस ना होती। आपने उन पीर साहब को सबके सामने कहा कि आपने रसूल पाक के जिक्र की बेअदबी की, आपने इस तरह से जिक्र नहीं किया जाता है। अब वो पीर साहब नाराज हो गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वाले साहब को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि वो इस डिस्टरबेंस को, जो जिक्र था कहने को तो जिक्र हो रहा है, लेकिन क्योंकि वो अपनी जरा शान अपने मुरीदों की शान दिखाना मकसूद होता है और रसूल करीम अलैहिस्सलाम के जिक्र खैर का उसमें कमी का इजहार होता है या उसके डिस्टरबेंस का इजहार होता है, तो आप इसे बड़ा से बड़ा पीर हो बड़े से बड़ा आलिम हो आप उसको रोक दिया करते थे। हजरत मोहतरम इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में थोड़ी सी बातें और हैं वो इंशाल्लाह मैं करूंगा। एक बात और मुझे याद आई तसव्वुफ के हवाले से। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हम सूफिया की औलाद हैं, सूफियों के मानने वाले हैं, लेकिन याद रखिए वाले साहब हमेशा इस बात के कायल थे और हमेशा कहते थे कि तरीकत शरीयत के ताबे होती है। यानी अगर पीर शरीयत का पाबंद नहीं हो तो वो शैतान है, बिल्कुल खुला खुला कहते। बगदादी मस्जिद के सामने एक साहब थे सिद्दीक साहब, वो भी हलवाई थे, उनकी राशन की दुकान भी थी, ये वारसी सिलसिले में मुरीद थे। इनके पास एक वारसी सिलसिले के एक साहब काफी अरसे तक इन्हीं के पास आके रहते भी थे, जयाले शाह उनका नाम था। तो वाले साहब फजर की नमाज पढ़ने के बाद थोड़ा सा मस्जिद के चारों तरफ वॉक किया करते थे, आपकी एक आदत थी बहुत अरसे से कि फजर के बाद आपने तकरीबन 2-3 किलोमीटर जरूर चलते थे। तो एक दिन क्या हुआ कि आपने देखा कि जयाले शाह जो है वो सो रहे हैं बाहर पलंग पे छा के, और सूरज पूरी तमाजत के साथ निकला हुआ है उनपे सूरज की रोशनी, लेकिन वो सो रहे हैं, आपसे रहा नहीं गया, आपने जाके उनको हल्के से उठाया कि भाई जयाले शाह साहब उठ जाइए, आपके ऊपर सूरज की रोशनी बहुत तेज पड़ रही है। और वो उनको रोजाना देखते थे लेकिन कभी कुछ नहीं कहा, लेकिन आज उन्होंने उनको उठाया। तो आपने कहा कि जयाले शाह साहब मैं रोजाना आपको देख रहा हूं कि आप, मैं जाता हूँ फजर की नमाज पढ़ने मस्जिद, लेकिन आप सोते रहते हैं और सूरज निकल आता है और आप सोते रहते हैं, तो आप फजर की नमाज नहीं पढ़ते, और आप माशाल्लाह ये क्या होता है वो वारसी सिलसिले के हमारे बुजुर्ग लोग पहनते हैं वो क्या उसको एहराम उसको बोलते हैं, येलो कलर का होता है या पिंक कलर का होता है, तो आप ये माशाल्लाह पीर बने हुए हैं आप, लेकिन आप नमाज तो पढ़ते नहीं, सोते रहते हैं सबके सामने आप। तो जयाले शाह ने कहा कि भाई मेरे पेट में जो है ना पखाना है, तो पखाने के होते हुए तो नापाक आदमी होता है, नमाज कैसे पढ़े। अब ये उनकी जस्टिफिकेशन थी। वालिद साहब ने उनको कहा कि खुदा के वास्ते कुछ शर्म करें, इस चीज को बेस बनाकर आप नमाज नहीं पढ़ रहे। तो उनके फिर आप बैठे उनके साथ उनको समझाया, अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद जयाले शाह ने नमाज पढ़ना शुरू की। ये उनका तरीका था, ये तसव्वुफ नहीं है कि आप नमाज छोड़ दें। लेकिन इसी वारसी सिलसिले में और वहीं पर सिद्दीक साहब के एक और बुजुर्ग थे पीर सैयद ताहिर शाह साहब, माशाल्लाह न सिर्फ यह कि वो 5 नमाजों के पाबंद बल्कि तहज्जुद के पाबंद थे।
आलिम दीन थे वो। यही फर्क होता है एक आलिम दीन का मुर्शिद बनना और एक जाहिल का रंग बिरंगे कपड़े पहन के मुर्शिद हो जाना, ये अलग अलग है। तो याद रखिए तसव्वुफ यही है जो शरीयत मुताहरा का पाबंद हो। तसव्वुफ वो नहीं है जो नबी अलैहिस्सलाम की शरीयत से आजाद हो, वो तसव्वुफ ही नहीं। तसव्वुफ इस्लाम की बुनियाद है, तसव्वुफ इस्लाम का एसेंस है, खमीर है, क्योंकि तस्किए नफ्स इस्लाम की जरूरत है और तसव्वुफ ही तस्किए नफ्स करने वाला इल्म है। अल्लाह तबारक व तआला हमें तसव्वुफ पर अमल की तौफीक अता फरमाए और दीन के ऊपर खालिस से नीयत से, अखलास से नीयत से काम, उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाज़ुद्दीन सुबहदी रहमतुल्लाह अलैह की और तमाम बुजुर्गान दीन के अल्लाह तबारक व तआला दरियात बुलंद फरमाए। इंशाल्लाह अगले पीर को फिर 9 बजे पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक मुलाकात होगी। वमा अलैना इल्लल बलाग।